जी बिस्मिल्लाह, ये डेल का लैपटॉप है। डेल लैटिट्यूड E5470 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है मशीन के ऊपर। ये 19 वोल्ट का चार्जर है, ठीक है। तो ये इसकी चार्जिंग की लाइट वगैरह किसी किस्म की कोई ऑन नहीं हो रही दोनों तरफ से। ये चेक करें, पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा, ठीक है। बिल्कुल डेड कंडीशन है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें इसको चेक करते हैं। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। ओपन करके तो फिर इसको वेरीफाई करेंगे। टोटल इसको ओपन करके फिर ये वेरीफाई होगा। चलिए बैक से ओपन करके तो फिर इसको चेक करते हैं।